जय माता दी दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल श्री बालाजी ऑटो पे। तो जैसा कि आप ये देख रहे हैं दोस्तों कि मैं वैगनार 2022 मॉडल की गाड़ी में इस समय बैठा हूं और इसका प्रॉब्लम मतलब नई गाड़ी है तो कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा तो नहीं है, पर इसका जो हैंड ब्रेक है दोस्तों ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो में, और जिनका ये गाड़ी है उनसे भी बात कराता हूँ कि ये कितना इरिटेटिंग है और ये इसका आसान इलाज क्या है, आप कैसे इसको सही कर सकते हैं खुद से। आप मैं इस वीडियो में वही आपको कवर करके दिखाऊंगा। भैया बताइए इसमें प्रॉब्लम क्या क्या है। एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम ये आता था कि जब भी हम हैंड ब्रेक लगा के इसको छोड़ते तो बार बार ये भड़बड़ का आवाज़ करता था। ठीक है। एक्चुअली गाड़ी जब कहीं गड्ढे से निकलती थी तो गाड़ी में जानते हैं नई गाड़ी रहती तो आवाज़ आता तो अच्छा नहीं लगता है। जी जी। तो ये देखिए दोस्तों काफ़ी प्ले हो गया है। देखिए ये बहुत सारी गाड़ियों में ये प्रॉब्लम आता है, तो इसको सही कैसे करना है अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ पर ये साइड में ये देखिए दो, एक इस साइड स्क्रू और एक इस साइड स्क्रू होता है। ये देख लीजिए आप, ये दोनों को हम लोग पहले खोल लेंगे। उसके पहले दोस्तों ये देखिए ये जो ये कवर दिख रहा है इसको हम लोग निकाल लेंगे ताकि ये खोलने में आसानी होगा। ये देखिए ये जैसे ये निकल गया, देखिए यहाँ पे लॉक पे वो एक फिटिंग रहता है पूरा, इसको हम लोग निकाल लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको पेचकस से खोल लेंगे। जैसे कि आपको मैं बताया हूँ यहाँ पर दो स्क्रू है। अब इसको दोस्तों ऐसे निकालेंगे जब, तो ये डायरेक्ट लॉक पे से यहाँ से निकल जाएगा और हैंड ब्रेक को हम लोग ऊपर करके ये देखिए हल्का सा टेढ़ा करके ऐसे बाहर निकाल लेंगे। अब इसमें प्रॉब्लम जो है देखिए दोस्तों, ये देखिए इसका ये जो केबल ये देखिए कितना ढीला हुआ है, ये देख रहे हैं। तो इसका सेटिंग आता है देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये एडजस्टर है, यहाँ पे आप सेटिंग करेंगे। जैसे बहुत गाड़ी पुराना हो जाता है तो ये ढीला हो जाता है केबल, बार बार हैंड ब्रेक पे हम लोग चलाते हैं, या बहुत लोग ऐसा भी होता है कभी कभी हैंड ब्रेक पे ही गाड़ी चला देते हैं, तो ये इस वजह से ढीला होने की वजह से ये आवाज़ करता है। तो हम लोग इसको सेटिंग करते हैं टाइट करने के लिए। देखिए इसको हम लोग टाइट कर देंगे। 10 नंबर का यहाँ पे दिया है, ये देखिए इसको जितना ज़रूरी है उतना टाइट कर लें। अभी देखिए ये थोड़ा टाइट हो गया है, अभी रुकिए, ये देखिए थोड़ा सा और कर दे रहे हैं कि मतलब ये पूरा यहाँ पे ढीला ना रहे। और उसके बाद हम लोग चेक करेंगे कि ये और चाहिए कि नहीं। ये देखिए अभी भी हल्का हल्का है, तो इसको भी हल्का सा और हम लोग सेट कर देंगे। ये देखिए हैंड ब्रेक भी हमारा काम कर रहा है पूरा प्रॉपर, और ये तार भी अब नॉर्मली है, ज़्यादा खींचा हुआ नहीं है। ये देखिए तो ये अब भड़बड़ भड़बड़ आवाज़ भी नहीं करेगा। ये देखिए इतना टाइट रखिए आप। हैंड ब्रेक लगाइए भैया, ठीक है सही है हैंड ब्रेक, और डाउन कीजिए, ठीक है ओके है कि अभी भी कुछ लग रहा है आपको? ऊपर नहीं उठ रहा है। तो जैसे पहले ढीला था जितना, अभी टाइट हुआ है तो वो ऊपर पूरा नहीं उठेगा, जितना कंपनी से आता है उतना ही उठेगा। समझ रहे हैं? अभी पहले ढीला था तो तार ढीला था इसलिए ये ज़्यादा यहाँ तक आ जाता था, समझ रहे हैं? अब जब पूरा वायरिंग कंप्लीट हुआ है तो ये जितना ज़रूरी है उतना ही उठेगा। ये देखिए समझ गए, ये बात है। तो इस तरह से हमारा ये देखिए यही सेटिंग का प्रॉब्लम है, और कुछ इसमें है नहीं, कुछ ज़्यादा मैकेनिज़्म। बस यही है कि हल्का से ये इसको यहाँ से टाइट कर देना है कि वायर ये ढीला ना पड़े। जैसे पुराने होने की वजह से ये वायर थोड़ा थोड़ा ढीला होने लगता है, इसी वजह से ये प्रॉब्लम आता है। दोस्तों जैसे ही कंप्लीट हमारा हो रहा है उसके बाद हम लोग ये पूरा फाइबर जैसे ही खोले थे, यहाँ पे एक लॉक रहता है और यहाँ पे दो स्क्रू आपको मैं जैसे बताया हूँ, ये इसको कंप्लीट फिटिंग कर देंगे। और ये देखिए हमारा हैंड ब्रेक अब आवाज़ नहीं कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, प्ले भी नहीं है, और प्रॉपर वर्क कर रहा है। ये देखिए। तो दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।